ठंडी की एक सर्द शाम थी। पेड़ों की शाखाएं हवा से कांप रही थी। छोटी सी रानो चिड़िया अपने घोंसले के लिए तिनके ढूंढ रही थी, क्योंकि ठंड बढ़ती जा रही थी। उसे डर था कि कहीं रात में उसके बच्चे कांप न जाएं। बहुत कोशिश के बाद रानो को एक नरम सा रुई का टुकड़ा मिला। वह खुशी खुशी उसे अपनी चोंच में लेकर उड़ पड़ी। घर पहुंचकर उसने अपने घोंसले को अच्छी तरह थपथपाकर गर्म बनाया। उसके 3 छोटे छोटे बच्चे चहककर उसके पास सिकुड़ गए। रात होते ही बाहर ठंडी हवा चली, पर रानो और उसके बच्चे अपने नए गर्म घोंसले में आराम से सो गए। रानो ने आसमान की ओर देखा और मुस्कुराई। मेहनत हमेशा घर को सुरक्षित और प्यार से भर देती है।